अस्सलाम वालेकुम। moto3.pk की तरफ से आज एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की पुलिस हेडलाइट लेके आए हैं जो बाइक पे लगती है। बेसिकली होती है जीप की हेडलाइट है, लेकिन इसको मॉडिफाई करके इसके अंदर रेड ब्लू स्ट्रिप होती है जिसके ज़रिए ये बाइक पे भी लग जाती है। अभी मैं आपको इसके बॉक्स से निकाल के दिखाता हूँ कि ये प्रोडक्ट किस तरह की है। तो इस तरह की ये ज़बरदस्त ब्रांड न्यू प्रोडक्ट है। इसमें सील बीम हाई एलईडी बीम होती है और इसमें दो मोड होते हैं, हाई मोड होता है और लो मोड होता है। और ये जो रेड ब्लू स्ट्रिप होती है ये पुलिस की, ये फ्लैशर होता है। इंतहाई हाई क्वालिटी की ये प्रोडक्ट है। अभी ऑर्डर प्लेस करने के लिए हमारी वेबसाइट विज़िट करें auto3.pk।